हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप लोग? सब ठीक ठाक होंगे और आपके बर्ड्स सब ठीक ठाक होंगे। तो आ गए हैं एक न्यू अपडेट में। डेली अपडेट जो चल रही है हमारी सीरीज, तो हम डेली अपडेट में आज अपने सॉफ्ट फूड में दे रहे हैं अपने बर्ड्स को भीगे हुए गेहूँ और साबुत मूंग की दाल, जो कि बहुत प्रोटीन से भरी हुई है। और इस समय हमारे बर्ड्स को बहुत प्रोटीन और कैल्शियम चाहिए, तो इसके लिए इनको हम ये चीज़ दे रहे हैं। तो सब लोग खा रहे हैं और खाने के बाद देख सकते हो मीटिंग तैयार हो गई है इनकी, और ये खा पी के सब मौज ले रहे हैं। और ये सब बैठे पड़े हैं। अब मैंने सबको रख दिया, देखते हैं जल्दी जल्दी सामान। हमने सबको 100 फूट रख दिया, सब खा रहे हैं। और उसमें हम जावा की ब्रीड भी दिखाए थे आपको। इसमें देख सकते हो 5 अंडे हो गए हैं जावा के, हमारी वाइट वाली जावा के। तो कुछ हम अपनी फिशेस भी दिखाते हैं, फिशेस को भी हम दाना डाल देते हैं अपनी। तो फिश को दाना डाल दिया हमने, अब चलते हैं बाहर को। बाय बाय फ्रेंड।